ॾिसो था जीअं अली साहब पंहिंजे पीउ हिनखे नई गाॾी वठी ॾिना 1 लख घणा था 1,80,000 ये गाॾी ॾिसो ज़ीरो कंडीशन आहे सफ़ा हाणे हाणे शोरूम खां लहराया आहियूं सफ़ा तो कली में संदल लाइन तो थे असां जो तो बस बुक कराईंदासीं गाॾी असां बुक कराईसीं रीवो फॉर्च्यूनर पर हे असां गॾो गॾु ए भाई गॾो गॾु आवाज़ तव्हां छा बयानु कंदो हे माना मां चवां थो त रियो खे डबल टॉप सही ॻाल्हि आहे तव्हांजी बहितर सही हे ॾिसो कहिड़ो बि ॾेखारियो डबल टॉप आहे हीअं मां टॉप हणी मथे हलाईंदो आहियां उॾरंदी हवा में हलंदी आहे हे भाई ॿियो लांचर खान आयो अथव असांजे पाड़े में हा ऐं स्टार्ट थी वेंदी आहे पर हाणे बैटरी लो थी वई अथसि मां बैटरी ॾाढाणु वियो आहे हाणे जेसिताईं मां वॉश कराए वठां अरे थोड़ा देखो ये मेरी गाड़ी न्यू मैंने गाड़ी ली है ये देखो ये ना ये इसको अब खोलते हैं ना ये बताता है कि दर खुल ये मैं यहाँ से खोलूँगा ना तो ये यहाँ से बताएगा ये देखो तुम्हें दर ऑन हो रहा है फिर ये देखो इसमें ये गेयर है ये फिर ये गेयर है और ये डबल टॉप है इसमें एक यहाँ से और यहाँ से 6 फुट ऊपर चलती है गाड़ी ये और ये मेरी न्यू गाड़ी है ये पीछे से मैंने वो ये दिखाएगा पीछे वाले से ये देखो ये इसकी स्पेशल गाड़ी है ये देखो गाइस हम ये आए हैं कार वाश गाड़ी करवाने हम अपनी फुल कार वाश ओए इनफैक्ट ये इसकी कार है इसकी बड़वे की लूची की कार है गाने भी अपनी कार वाश करवाऊंगा और ये उस्सा सजाद इसको भी चलाएगा ये मुझे इशारा देगा मैं वहाँ जेक पर गाड़ी लगाऊंगा जैसे कि मैं डबल टॉप लगा के इसे जेक पे लगाऊंगा 6 फुट ऊपर चलती है ये देख हेलो जी स्टार्ट हो रही है स्टार्ट हो रही है करके दिखाओ